हाय टीम। तो अभी हमने एक और प्रोडक्ट लॉन्च किया है, चार्जमेट ट्रायो। ठीक है, तो ये बेसिकली वही वायरलेस चार्जिंग के साथ में है। तो ट्रायो हमने इसको 3 फंक्शनैलिटी के लिए बताया है। ये यहाँ पे वायरलेस चार्जिंग होगा, यहाँ पे आपका फ़ोन वायरलेस चार्जिंग होगा। ठीक है, इधर आपका एप्पल की वॉचेस वायरलेस चार्जिंग होगी। इसमें आपका प्लस ईयरबड्स भी चार्ज होगा। ईयरबड भी आप वायरलेसली चार्ज कर सकते हो। यहाँ पे सिर्फ एप्पल की आप वॉच वायरलेसली चार्ज कर सकते हो। ठीक है, यहाँ पे आपका बेसिकली वही स्नैपकेस वाली पूरी फंक्शनैलिटी है। सारे वही फंक्शन इसमें स्नैपकेस वाले हैं। और इसमें एक और फंक्शन है जहाँ पे हम इसको एज अ बेसिकली मोबाइल स्टैंड की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये सेटअप मैंने इसको ऐसे सेट किया। ठीक है, ये मैंने इसको ऐसे ओपन किया। ठीक है, तो ये ऐसे ओपन हो गए। तो यहाँ पे आप इसको एज अ फोन स्टैंड की तरह भी यूज़ कर सकते हो। तो ये आपका चार्जमेट ट्रायो है। थैंक यू।